फ्रेंड्स, आज हम कर रहे हैं ओ साउंड वर्ड्स। आज मैं आपको सिखाऊंगी कि यूकेजी के बच्चे को रीडिंग कैसे सिखाएं। रे, ऑड, रोड, ओ डी, ओड, ग, ओड, गोड, ने, ओड, नोड। ओ की साउंड होगी ओ और टी की टे, ओट, ओट, ओट साउंडिंग वर्ड। पे, ओट, पोट, ह, ओट, हॉट, क, ओट, कोट, ओ, पी, ओप, ओप साउंडिंग वर्ड्स। ट, ओप, टोप, है, ओप, होप, मैं, ओप, मोप, ओ एक्स, ऑक्स साउंडिंग वर्ड्स। ब, ऑक्स, बॉक्स, फ, ऑक्स, फॉक्स, ओ, ग, ओग, ओग साउंडिंग वर्ड्स। ड, ओग, डॉग, ल, ओग, लॉग, फ, ओग, फोग। अगर आप लोगों को ये वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक, शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। थैंक यू।